बच्चों, ये है चिंटू। देखो कितना प्यारा बच्चा है। हर दिन वह स्कूल जाता है, लेकिन उसके डिब्बे में बस थोड़ा सा खाना होता है। आज उसके डिब्बे में क्या है जानते हो? हाँ, बस एक रोटी और थोड़ा सा अचार। वाह, आज माँ ने मेरी पसंदीदा रोटी बनाई है। लेकिन अरे, देखो उधर, एक छोटा सा पिल्ला बहुत भूखा लग रहा है। ओह, कितना दयनीय चेहरा है उसका। बताओ बच्चों, अगर कोई भूखा पिल्ला आपके पास आए तो आप क्या करोगे? ओह, तू भी भूखा है ना? चिंटू ने जरा भी देर नहीं लगाई। उसने अपनी रोटी का आधा हिस्सा पिल्ले को दे दिया। वाह, क्या आप सब भी ऐसा करोगे? लो, ये तुम्हारे लिए, साथ में खाते हैं। पिल्ला इतना खुश हुआ कि उसने चिंटू का हाथ चाट लिया। और सोचो बच्चों, उस दिन से दोनों सबसे अच्छे दोस्त बन गए। पर कहानी यही खत्म नहीं होती। जब शाम को चिंटू घर लौट रहा था, झाड़ियों में क्या छिपा था जानते हो? हाँ, एक खतरनाक सांप। लेकिन हमारा नन्हा हीरो पिल्ला, उसने जोर जोर से भौंकना शुरू किया। चिंटू ने सांप को देखा और जल्दी से भाग गया। सोचो अगर पिल्ला ना होता तो। धन्यवाद मेरे दोस्त, आज तुमने मेरी जान बचा ली। तो बच्चों, क्या आपने देखा? जिस दया से चिंटू ने अपना खाना बांटा था, उसी दया ने उसकी जान बचाई। याद रखो, दयालुता हमेशा लौट कर आती है। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। और हाँ, अगली कहानी में फिर मिलेंगे।